हुकाम ने पीर को कहा है कि इस खत में संबा सेक्टर से चपचपा बमों की बाजियाती ने जम्मू और कश्मीर में सिक्योरिटी इदारों के अंदर खतरे की घंटियां बजा दी हैं क्योंकि ये इस बात की निशानदेही करता है कि मरकजी सरजमीन में दहशतगर्दी का एक नया मरहला शुरू हो चुका है बी एस एफ ने चौदह फरवरी को जम्मू खत्े में संबा सेक्टर में बैन अमामी सरहद के साथ एक ड्रोन के जरिए गिराए गए बमों की बाजियाफत किया था और इस ख्याल के साथ सिक्योरिटी एजेंसीज को हाई अलर्ट कर दिया था कि कुछ आई डी ई डी वादी कश्मीर तक पहले ही पहुंच चुके हैं ये चपचपे बम की पहली बार बाजियाती थी जिसका अफगानिस्तान और इराक़ में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है हिंदुस्तान में ये मुतशाबे ईरानी दहशत गर्दों ने फरवरी दो हज़ार बारह में एक इसराइली सफारतकार की गाड़ी पर बम से चिपका कर इस्तेमाल किया था जिसके नतीजे में उसकी अहलिया जख्मी हो गई थी एक सीनियर अहदेदार ने कहा है कि बहाल कश्मीर में तश्वीश का बायस है और सिक्योरिटी फोर्स के काफिलों की नकल व हरकत के मीरी ऑपरेटिंग तरीके कार पर नज़र ानी करने की ज़रूरत है ताकि इस किस्म के ख़तरे को ख़त्म किया जा सके हुकाम तो ने बताया कि चपचपा बम जो दूसरी जंग अजीम के दौरान बरतानी अफवाज भी इस्तेमाल करते थे किसी भी गाड़ी पर छिपकाए जा सकते हैं और इसे रिमोट कंट्रोल या टाइम के ज़रिए फोड़ा जा सकता है